तो हेलो गाइस, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि अच्छे हैं। तो मेरे भाइयों, आज हम इस टूटी फूटी और ख़तरनाक डेंजर बर्बाद कूड़ा करकट से निकाले हुए कुर्सी को आज हम ठीक करने वाले हैं। तो मेरे भाइयों, वीडियो में अंत तक बने रहिए और स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा कि किस तरह से हम इस कुर्सी को, टूटी हुई कुर्सी को ठीक करेंगे और इसको जोड़ेंगे। तो भाइयों, लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक्सपेरिमेंट नॉलेज, जी हाँ, और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। थैंक यू वॉचिंग फॉर दिस वीडियो।